पक्का माल बनाने के लिए चूरी आ चुकी है। अभी ये डाल के अभी गिट्टी भी डालना है, वो भी बुलवाते हैं अभी ट्रैक्टर वाले से। ये अपना गोट फार्म बनाने का तीसरा दिन। कल हम लोगों ने इतना तो कंप्लीट कर दिया था, बाकी के जो पिलर्स बचे थे मनीष भी उन्हें तैयार करने में अभी लगे हैं। ये 4 पिलर्स में इस तरीके से पक्का माल डालना है ताकि हिले ना, इस तरीके से। और मजदूर लोग भी आ चुके थे तो उन्हें भी काम बता दिया गया है। एक दोस्त से मिलवाता हूँ मैं अपने, ये अपना दोस्त अभी गाना गा के सुनाएगा। मारो ढाबानो मकान यू बोकड़ा को बनायो मकान, तू तो आई जा मारी राम कली घर सुनो सुनो लागे।